I welcome you all, ladies and gentlemen, to this session. And I'm just coming. I'm sorry I'm a few minutes late because we had a session about English poetry downstairs. And coming to this session from the one downstairs is actually very interesting because one of the points that I made there was about the multilingual tradition that we come from. Sarwat is one of the examples of such people, Sarwat Mohiuddin Sahiba, who has published 5 books, I believe 4 collections of poetry and a travelogue, and she is perfectly multilingual. So we can have a trilingual conversation this afternoon, if you all are comfortable with that. Sarwat is a poet, and of course, I mean, she has a background in philosophy and mysticism, Sufi, Shairi, and it does not really, I mean, it's not just limited to Shah Hussain, which she's going to focus on today. It is more about the tradition of Punjabi Sufi Shairi, Sufi poetry, in the larger context of the South Asian tradition of humanism, mysticism, inclusion, pluralism, understanding and appreciating diversity, and actually celebrating diversity. It is a tradition which she represents and which she speaks about nationally and internationally in conferences and sort of spreads that message, which I think has become very pertinent and important for our existence as a people in these times, in these difficult times, I would say. So I would actually like to request Sarwat Mohiuddin Sahiba now to walk us through the some evolution of Punjabi Sufi Shairi, and of course then she would focus more on Shah Hussain, who needs no introduction. And Mela-e Chiraghan se aap mein se bahut sare log waise hi waqif honge, lekin us Mela-e Chiraghan ke piche jo ek insaniyat ka jo ek samandar hai aur jo jisne apne andar dukh aur khushiyan sab sameti hui hain. Thank you very much. Sarwat, I request you. Thank you very much, Haris, for this nice introduction. I'll start with English because Excellency, the Ambassador of Sweden, is here. And the book Haris was just mentioned, my travelogue, is actually a book about Sweden. All the culture and traditional background and the customs, and it's a comparative study with Pakistan. So, but that is not the subject of today's lecture. So I'll be focusing. I'll try to say a few words in English also for those people who don't understand. But it'll be a trilingual thing. So Shah Hussain is one of the most important classical. ये शाह हुसैन से पहले भी ये बहार के मेले के तौर पर वहाँ पे चिराग जलाए जाते थे, मगर जब अकबर के ज़माने में 16वीं सदी में अकबरी दौर था लाहौर में, तो उन्होंने इस मेले को ये ज़्यादा फोकस कर दिया. और शाह हुसैन के बाद, क्योंकि शाह हुसैन इज़ बेरिड देयर just outside the Shalimar Garden. So it has become one. Chiraghon ka mela jo hai, wo Shah Hussain ke urs ke saath connect ho gaya hai. Ab Shah Hussain ki poetry par baat karne se pehle zaruri ye hai ke we should know something about the time of Shah Hussain, which is 16th century. Aur 16th century ke Lahore ke baare mein jab tak hum nahi janenge, हम उस वक्त तक शाह हुसैन की शायरी को पूरी तरह नहीं समझ सकते. अब 16वीं सदी का जो लाहौर था अकबर के ज़माने में, अकबर ने एक्चुअली अपना कैपिटल जो था वो दिल्ली से लाहौर 14 साल के लिए, ही शिफ्टेड द कैपिटल टू लाहौर. सो शाही किला उसका रेजिडेंशियल पैलेस था, वहाँ पे वो रहता था, और उस दौर में शाह हुसैन था. और उस ज़माने का जो लाहौर था उसको हमें जहन में रखना ज़रूरी है, क्योंकि उस ज़माने के लाहौर में 100% था लिटरेसी रेट, शराखानदगी 100% था. और 100% वो नहीं था कि जिसको सिर्फ साइन करना आता, वो आलिम फाजिल लोग थे.
और वहाँ मतलब उस लाहौर को इल्म और अदब का गहवारा समझा जाता था और गली गली में मकतब और मस्जिदें मौजूद थे जहाँ पे बड़े बड़े आलम फाजल बुज़ुर्ग जो हैं वो दर्स देते थे और दरसो तदरीस का काम होता था और वहाँ पे मंतक और फ़लसफ़ा और हिकमत इस पर गौर व फिक्र होता था और बहस मुबाहसे होते थे और दूर दूर से लोग इल्म हासिल करने के लिए उस ज़माने में लाहौर आते थे। उसके अलावा लाहौर जो था उसको अकबर ने बड़ी दूर दूर से मंगवाए थे हर तरह के फ़नकार, और उस ज़माने में लाहौर जो है वो खत्ताती का और मुसवरी का वहाँ पे माने हुए उस्ताद होते थे। और मिनिएचर पेंटिंग, जितनी मुग़ल मिनिएचर पेंटिंग है वो अकबर के ज़माने में ही वहाँ पे बेहतरीन मिनिएचर पेंटर्स होते थे। उसके अलावा कालीन बुनने की सनत को बहुत फ़रोग दिया गया, ईरान से मंगवाए गए कालीन बुनने वाले और ईरान के लोगों ने आके यहाँ पे उनको सिखाया, तो बहुत बड़ी सनत थी। फिर उसके अलावा बड़े आला दर्जे के संग तराश थे और लोहे पीतल पर नक्काशी का काम बेहतरीन होता था। ये जो तीर कमान बेहतरीन बनते थे, जिसका वारिस शाह ने ज़िक्र भी किया अपने उसमें, क्योंकि वारिस शाह ने तो किसी सेकेंडरी चीज़ को मेंशन नहीं किया हीर में, और उसमें वो जहाँ कहता है हीर की तारीफ में कि भमा वांग कमान लाहौर दिसन, मतलब बेहतरीन कमान बनती थी लाहौर में। फिर उसके अलावा सोने चांदी के जड़ाऊ जेवरात बेहतरीन पूरे सब कॉन्टिनेंट में हैं, वो उस ज़माने के लाहौर में बनते थे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि कपड़ा बेहतरीन कपड़ा जो है वो लाहौर में उस वक़्त बनता था। सो उस वक़्त मैं इसलिए कपड़े पे आई हूँ कि शाह हुसैन के जो दादा परदादा थे वो जुलाहे थे, कपड़ा बुनने का काम करते थे, और हालांकि ज़ात के राजपूत थे मगर शाह हुसैन ने हमेशा अपने आप को जुलाहा कहलवाना ज़्यादा अपने लिए इज़्ज़त का बायस समझा, बिल्कुल उसी तरह जैसे कि बुल्ले शाह ने अपने सैयद होने को पीछे छोड़ा और आराई होने को ज़्यादा दिया, क्योंकि शाह नायत के मुरीद होने के हवाले से। तो कपड़ा जो बनता था वो वहाँ पे हर किस्म का सूती रेशमी अतलस कमखाब, सो खड्डियाँ जो थीं और शाह हुसैन के क्योंकि बाप दादा इसमें काम थे इसलिए वो उन तमाम बारीकियों से वाकिफ थे जो कपड़ा बुनने के लिए जिनकी ज़रूरत होती है। अब काफ़ी जो सिंफ है वो सबसे पहले शाह हुसैन ने काफ़ी लिखी, और काफ़ी जो है वो छोटी छोटी नज़में होती हैं गीत की तरह, एक एक किस्म की मतलब यूनिक चीज़ है, उसको किसी से आप वो मिला नहीं सकते, मगर छोटी छोटी नज़में होती हैं जो कि शाह हुसैन ने राग और रागनियों में कंपोज़ की। उस ज़माने में जब अकबरी दौर था तो मौसीकी का फ़न अपने अरूज पर था, तान सैन जैसे लोग दरबार में मौजूद थे और वो लोग वो थे कि जो अपने फ़न को, गायकी के फ़न को सिर्फ अपने औलाद तक महदूद रखते थे कि अब बाप दादा का विरसा लेके आगे चलते थे लोग इस फ़न को लेके। तो ये बड़ी हैरानगी की बात है कि शाह हुसैन को इतना नॉलेज कैसे था ऑफ द क्लासिकल म्यूज़िक कि उनकी सारी काफ़ियाँ जो हैं वो राग रागनियों में हैं और उसी तरह अभी भी गाई जाती हैं, वो कंपोज ही उस तरह की गई हैं। अब काफ़ी तो शाह हुसैन ने शुरू की, उससे पहले हमारे पास जो सूफियाना शायरी का कलाम है मौजूद वो है बाबा फरीद का। बाबा फरीद का दौर है 12th century, वो 1173 में पैदा हुए थे और जो कि मौलाना रूम से तकरीबन कोई 70-80 साल पहले बाबा फरीद पैदा हुए थे, और उन्होंने पहला जो हमारे पास जो शायरी मिलती है सूफ़ी शायरी उस वो, लेकिन उनकी शायरी जो थी वो दोहरे थे और उनको श्लोक कहा जाता है, श्लोक बाबा फरीद की शायरी को श्लोक कहते हैं और वो दो दो लाइनों के होते थे दोहरे। अब ये जो मौजू होता है काफ़ियों का वो तो तसव्वुफ़ के मौजूआत से तो यहाँ सब वाकिफ़ हैं, वही मतलब कि अमन का पैगाम, भाईचारा और प्यार मोहब्बत, मसावात और इश्क़ हकीकी की बात, और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि जो आजकल के लिए ज़रूरी है कि भाई इस कलाम को पढ़ा जाए कि उसमें टॉलरेंस की बात होती है,
یعنی کہ ایک دوسرے کے وجود کو تسلیم کرنا اور اس سے بھی جو لوگوں عام طور پہ نہیں سمجھتے کہ صوفی شاعری کا پیغام وہ صرف پیار محبت اور وہ تو ٹھیک ہے لیکن صوفی شاعری یہ پیغام نہیں دیتی کہ آپ جنگلوں کو نکل جائیں اور آپ ایک طرف ہو کے بیٹھ جائیں اٹس ایکشن اورینٹیڈ اور ایکشن اورینٹیڈ اس حد تک ہے کہ شروع میں جیسے بابا فرید نے کہا تھا کوک فریدہ کوک توں جوں راکھا جوار جب لگ ٹانڈا نہ گرے تب لگ کوک پکار یعنی کہ جیسے جوار کے کھیت کا راکھا ہے اس طرح تم اپنی زندگی کے رکھوالے ہو اور تم نے اس طرح جاگتے رہنا اور پوری کانشیسنیس سے کام کرنا ہے اور پورا اپنی زندگی کو سنبھالنا ہے کہ جب لگ ٹانڈا نہ گرے یعنی کہ جب تک تمہارا میچور ہو کے تم ختم نہیں ہو جاتے آخری دم تک تم نے پوری ہوشیاری اور پوری توجہ سے کام کرنا ہے. شاہ حسین کہتے ہیں کہ اسی کے بارے میں شاہ حسین نے کہا گھم چرکھڑیا گھم تیری کتن والی جیوے نلیاں وٹن والی جیوے. اب اسی بات کو بلے شاہ نے, جو بلے شاہ کا زمانہ ہے وہ 1680 میں پیدا ہوئے وچ مینس کہ کوئی 140 سال بعد شاہ حسین کے وہ آئے اور انہوں نے اپنی کافیوں میں اسی چیز کو اس طرح کہا کہ اٹھ جاگ کراڑے مار نہیں اے سون تیرے درکار نہیں. وہی میسج کہ یہ صوفی کا خاص میسج ہے کہ آپ نے اپنی زندگی کو ضائع نہیں کرنا, آپ نے اپنی زندگی میں آخری دم تک کام کرنا ہے اور اس کام کے لیے آپ کو جتنی بھی محنت کرنی پڑے آپ نے اس میں سے گزرنا ہے. شاہ حسین کی کافی بہت ساری کافیاں اسی ٹاپک پہ ہیں. مثلاً وہ کہتے ہیں کہ پاندھیا او گنڈ سنجڑی چھڈ کے نہ سو. پاندھیا یعنی کہ مسافر, وہ کہتے ہیں زندگی کا جو مسافر ہے وہ اپنی جو تمہاری پوٹلی ہے اس کی جو گانٹ ہے اس کو ڈھیلا مت چھوڑو کیونکہ یہ تو اس کو اپنے جو ڈیڈز ہیں اپنے جو کام ہیں جو تم اس گٹھڑی میں باندھ رہے ہو اس کو سنبھال کے رکھو یعنی کہ پوری کانشیسنیس سے اپنی زندگی گزارو. اور پھر وہ کہتے ہیں جاگ نہ لدھی سن جند حبو وہانی رات, کہ اگر تم نے زندگی رات کی طرح گزار دی تو یہ سوچو کہ یہ رات تو بڑی جلدی گزرنے والی ہے, یہ رات تو بڑی جلدی گزرنے والی ہے اور تمہیں اگر جاگ ہی نہ آئی تمہیں اگر ہوش ہی نہ آئی تو یہ رات ختم ہو جائے گی اور صبح ہو جائے گی اور پھر تو تمہارا سارا کام ختم ہو جائے گا. اور اس کافی میں آگے ایک بڑی اچھی لائن ہے جو میں ضرور کوٹ کرنا چاہوں گی کہ وچھڑے تن من بوڑ نہ میلا ترور ٹوٹے پات. یہ اتنی سی خوبصورت لائن ہے جس کے اندر اتنی فائنلٹی بتائی گئی ہے کہ اس زندگی کی کو آپ نے کس طرح اس کی قدر کیسے پہچاننی ہے کہ یہ زندگی جب تن اور من علیحدہ ہوتے ہیں تو وہ اس کی مثال کیا دیتے ہیں کہ ترور ٹوٹے پات, درخت جو ہے اس کا پتا جب ٹوٹتا ہے تو وہ فائنل, وہ پتا کبھی اس درخت کے اوپر دوبارہ نہیں لگے گا اور اس نے اپنی زندگی ختم کر دی. اور درخت جو ہے وہ تو دنیا ہے, آتے ہیں پتے جاتے ہیں آتے ہیں پتے جاتے ہیں, لیکن ایک پتے کی وہ زندگی جو ہے اس کی وہی زندگی ہے, وہ جس وقت وہ پتا ٹوٹا تو اس کے بعد وہ ختم. سو انسان کو اپنی زندگی کو ایسے سمجھنا چاہیے کہ یہ بڑی جلدی گزرنے والی ہے, اٹس دا ٹرانزینس آف لائف which has been focused upon by the Sufi poets. And they have actually پورا زور دیا ہے on the shortage of time, کہ ہمارے پاس ایک زندگی میں کتنا کم وقت ہوتا ہے کہ جس میں ہم یہ ٹائم کا جو کانسیپٹ ہے آج کل ماڈرن زمانے میں بھی دیکھیں تو کہتے ہیں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ٹائم مینجمنٹ ہے, کیونکہ اگر ٹائم کو آپ مینج نہیں کرتے تو آپ کچھ بھی صحیح نہیں کر سکتے. تو ٹائم مینجمنٹ کے اوپر انہوں نے اتنا کچھ لکھا ہے, سارا میسج یہی ہے کہ آپ نے شاہ حسین ایک اور اس میں کہتے ہیں اپنی کافی میں بوڑ نہ دنیا آونا کوئی دم مان لے رنگ رلیا, مطلب کہ یہی دم ہے. اور رنگ رلیاں منانا بھی یہ صوفی وہ نہیں ہے کہ چھوڑ کے دنیا آپ چلے جائیں گے, اسے رنگ رلیاں منانا یعنی کہ پورے شوق سے اور پورے اس سے اپنی زندگی کو گزارنا. ایک اور کافی میں کہتے ہیں ایویں گئی وہا کوئی دم یاد نہ کیتا, کورا گئی ہنڈا کوئی رنگدار نہ لیتا. اب اس سے دیکھیں آپ یہ سوچیں کہ
उनका जुलाहा होना जो था यानी कि उनको जितना नॉलेज था कपड़ा बुनने के अमल से गुजरने का, इसीलिए उनकी ज़्यादातर काफियों में, अक्सर काफियों में ये इस्तारे जो है ना वो हैं चरखा, कातना, दाज, जहेज और सावरे, पेकड़े, इसका बहुत कसरत से जिक्र है उनकी काफियों में, क्योंकि वो ये दुनिया को सूफी कहता है कि ये एक आपका पेकड़ा घर है यानी कि पेरेंट्स का घर है और आपने सावरे जाना है यानी कि ससुराल जाना है, क्योंकि सूफी शायरी में हमेशा जो शायर है वो अपने आप को औरत की ज़ुबान में बात करते हैं, क्योंकि अपने आप को वो औरत कहते हैं, क्यों, इसलिए क्योंकि कमिटमेंट ज़्यादा जो हमेशा होती है ना किसी भी इश्क में वो औरत की तरफ से ज़्यादा होती है और वो अल्लाह को अपना कुंत या शौ या रांझा, और बाय द वे ये जो रांझा ही रांझा की के जो इस्तारे हैं वो सूफी शायरी में सबसे पहले शाह हुसैन ने इस्तेमाल किए हैं, उससे पहले बाबा फरीद के ज़माने में उनकी सारी शायरी में कहीं हीर और रांझे का इस्तारा नहीं मिलता, शाह हुसैन ने शुरू किया और ये अकबर का ज़माना था और पंजाब में शाह हुसैन क्योंकि लाहौर के रहने वाले थे और पंजाब में ये हीर रांझा जो है इसकी लेजेंड जो है ये बड़ी पुरानी, सदियों पुरानी थी, जिसे कई शायरों ने लिखा और कई नसर में भी लिखी गई, नज़्म में भी लिखी गई, और अकबर के दौर में दामोदर नाम का एक शख्स था, उसने पहली जो रिकॉर्डेड हमें हीर मिलती है वो मिलती है, क्योंकि वारिस शाह ने तो 18वीं सदी में आके लिखी थी हीर, जो कि जाहिर है सबसे मशहूर है, लेकिन हीर रांझे का इस्तारा क्योंकि जाना पहचाना था इस सारे पंजाब के एरिया में, हीर और रांझा जो है उसकी ये अलामतें जो हैं इनको हर कोई समझता था, गांव के लोग भी समझते थे, अनपढ़ जो, क्योंकि ये ओरल ट्रेडिशन थी ना, गाए जाने से आगे चलता था नॉलेज, तो इन इस्तारों से क्योंकि सारे ऑलरेडी वाकिफ थे, तो शाह हुसैन ने पहली दफ़ा अपनी काफियों में हीर और रांझे का इस्तारा पेश किया। और फिर यह है कि क्योंकि चरखा उन्होंने अपना सबसे बड़ा सिंबल बनाया, तो चरखा क्या है, अब चरखा जो है ना उसको कातना इज़ द होल साइकिल ऑफ लाइफ एक्चुअली, क्योंकि पूरी ज़िंदगी जो है आपका वो आप रिलेट कर सकते हैं चरखे के कातने के अमल से, आप अपनी ज़िंदगी के पूरे साइकिल को, और नॉट ओनली लाइफ बट लार्जर लाइफ ऑल्सो, क्योंकि यूनिवर्स में भी वही है, रिदम है, वही चक्कर है और वही उसका सारा अमल वही है। अब उसके अंदर अब ये जो कातने का अमल है, क्योंकि उस ज़माने में चरखा कातना एक आम चीज़ थी, जो घर घर में चरखे होते थे और लोग काटते थे, तो वो शायरों ने, सूफी शायरों ने हमेशा एक तो लोकल ज़ुबान इस्तेमाल की, दूसरा इस्तारे वो इस्तेमाल किए कि जो लोगों के लिए, जिनका मतलब वो गहराई में समझ सकते थे, वो ऑलरेडी दे न्यू व्हाट इट मेंट। अब चरखा जो है उसके काटने के लिए अगर आप गौर करें तो ये कोई मामूली काम नहीं है, सुनने में बड़ा मामूली लगता कि जी चरखा कात रही हैं औरतें बैठी हैं या कुड़ियाँ त्रिंजन बिच बैठी हैं चरखा कात रही हैं, लेकिन ये कोई मामूली काम नहीं है, क्योंकि ये जो एक अमल है ना, ये जो टास्क है ना, द टास्क ऑफ स्पिनिंग, जो चरखा कातने का अमल है, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन चाहिए, आपको विल चाहिए वो काम करने की, और फिर आपको पेशेंस चाहिए उस काम के करने के लिए, और अगर ये चीज़ें इंसान की ज़िंदगी में आ जाएं तो वो किसी भी वॉक ऑफ लाइफ में अगर आप ये चीज़ें प्रैक्टिस करें, इवन इन मॉडर्न टाइम्स, तो आप देखें कि अगर आपकी विल है और पेशेंस है और आप हार्ड वर्क कर रहे हैं और कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं, तो आप किसी फील्ड में भी एक्सेल कर सकते हैं। तो इस अमल में जो जितनी ज़रूरत थी ना, मतलब कि मेहनत की और दिल जमी से काम करने की, वो शाह हुसैन ने, क्योंकि उनको वो सारी बारीकियां पता थी कपड़ा बुनने के अमल की, तो इसलिए उन्होंने इसी इस्तारे को ज़्यादा इस्तेमाल किया। अब शाह हुसैन कहते हैं कि कोरा गई हंडा कोई रंगदार ना लीता, ये जो अभी मैंने पढ़ी थी, एवें गई विहा कोई दम याद ना कीता, कोरा गई हंडा कोई रंगदार ना लीता। अब कोरा कपड़ा होता है जो बनता तैयार होता, अभी रंगा नहीं जाता। आजकल के ज़माने में लोगों को ये इमेजिन करना बड़ा मुश्किल है कि रंगदार में और कोरे में क्या फ़र्क है,
लेकिन उस जमाने के आप 16वीं सदी के लाहौर में जाएं जहां कपड़ा बुना जाता था, जहां पे उसका डाइंग का जो मसला था वो कितना लंबा प्रोसेस होता है, वो आजकल कितना तो ये नहीं होते थे कि प्रिंट हो गए मिलों में कपड़े, वो तो उनके नेचुरल डाइज इस्तेमाल करते थे और वो नेचुरल डाइज जड़ी बूटियों से बनाए जाते थे। और जैसे कि नीला रंग आपको पता है, ये लापिस लाजुली को पीस के, मतलब ये सेमी प्रेशियस स्टोन्स को पीस के और फिर उसका पाउडर बना के फिर वो रंग के लिए इस्तेमाल होता था। जड़ी बूटियाँ इकट्ठी की जाती थी, फूल चुने जाते थे कसुम्बड़े के सुरख रंग के लिए और इस तरह से डाइंग का अमल होता था जिसमें एक पूरा आपका जो है कि पूरा करियर उसके साथ इन्वॉल्व होता था जो डायर्स होते थे। सो ये कहना कि कोई रंगदार ना लीता मतलब यह है कि उतना वो सारा अमल जो कि आप कपड़े के रंगने में लगाते हैं वो सारा अमल अगर आप अपनी ज़िंदगी में लगाएं तो फिर आप इस काबिल होते हैं कि आप वो रंगदार कपड़ा लेके आगे जाएं बजाय कोरा लेके। हालांकि कोरा भी उतना ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि वो जो कातने का अमल है उसमें से तो गुजरना ही गुजरना है। अब सबसे जो ज़रूरी चीज़ है ना सूफ़ी शायरी में वो है इश्क, क्योंकि इश्क के बगैर तो आगे सिलसिला चलता ही नहीं। और इश्क की भी वही सारी स्टेजेस होती हैं जो कि सब सूफ़ी शायरों ने किया, हर फिलोसोफर ने भी यही मतलब बात की है, ख़ास तौर पे सूफ़ी शायरों ने, कि इश्क जो है वो मजाजी इश्क से शुरू होकर फिर वो दर्जा बदर्जा इश्क हकीकी तक पहुँचता है। अब उस इश्क में जो हिजर और फिराक है, जो उसका दर्द है और जो उसकी तड़प है, यानी कि जो सूफ़ी है या जो भी कोई इंसान जो है उसका अगर वो आशिक है, सूफियों की ज़ुबान में औरत की ज़ुबान में बात करें, अगर वो आशिक है तो वो माशूक जो है वो अल्लाह है और उसके साथ मिलने का जो उर्स का जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है वो भी उर्स का मतलब होता है खुशी मिलाप। तो आप देखें कि कभी भी किसी ये जो हमारे बुज़ुर्ग हैं बुज़ुर्गान दीन भी और जो सूफिया, उनका कभी आप देखिए कि बर्थडे नहीं सेलिब्रेट होती, उर्स सेलिब्रेट होता है। उर्स तो होता है डेथ एनिवर्सरी, खुशी उस चीज़ की मनाई जाती है क्योंकि इट्स नॉट ये जो सफ़र है ना ज़िंदगी का वो आगे की तरफ जो हम समझते हैं वो उनके तरीके से वो हम वी आर कमिंग बैक, इट्स नॉट गोइंग अहेड, इट्स गोइंग बैक टू द ओरिजिनल, कि जहाँ से आए हैं वहाँ जाने के लिए जो तड़प और जो इंसान की वो होती है कि मिलाप विसाल की, तो उसको हमेशा उर्स जब वो इसीलिए सेलिब्रेट किया जाता है, उर्स को हमेशा सेलिब्रेट किया जाता है कि खुशी मनाई जाती है कि वो उनका मिलाप। सो इसमें भी हमारे मुख्तलिफ जैसे ये जो इश्क की तड़प और दर्द है, इसमें शाह हुसैन की बड़ी मशहूर काफ़ी है कि माए नी मैं किन्नू आखा दर्द बिछोड़े दा हाल। अब सिर्फ इसकी पूरी काफ़ी को छोड़ के एक लाइन ही देखें कि माए नी मैं किन्नू दसा, किसको बुला रहा है, माँ को, माए नी मैं किन्नू दसा, कि ये ऐसी तड़प है कि आपको थोड़ी सी भी तकलीफ हो तो आप माँ सबसे पहले आप माँ को बताते हो अपनी तकलीफ, लेकिन ये किस हद की तकलीफ है कि आप माँ को भी नहीं बता सकते, जिसके साथ आप बख्श और वारिस शाह की जो शायरी है वो दास्तानता है किस्सा जिस तरह होता है। तो सुल्तान ख्वाजा गुलाम फरीद कहते हैं कि इश्क अनोखड़ी पीड़ सौ सौ सूल अंदर दे। ये ख्वाजा गुलाम फरीद की भी बेहद खूबसूरत, अब यहाँ पे क्योंकि शाह हुसैन तक ही महदूद रख रही हूँ, मैं ज़्यादा वो नहीं उनके एग्जांपल्स दे रही, लेकिन बड़ी खूबसूरत काफ़ी है कि इश्क अनोखड़ी पील सौ सौ सूल, यानी कि सौ सौ कांटे अंदर हैं, ये इश्क ऐसी इसकी है दर्द। अब इश्क में सबसे ज़्यादा ज़रूरत तो वही कि कमिटमेंट की होती है और फिर उसमें साबित कदम रहना और उसमें मुश्किलात का सामना करना नो मैटर वॉट, कि आपने अगर आपकी कमिटमेंट है इश्क की तो आपने उसको पूरा करना ही करना है, उसके लिए आपको जितनी भी मुश्किलात में से गुजरना पड़े। शाह हुसैन कहते हैं मैं भी झोंक रांझन दी जाना नाल मेरे कोई चले, नै भी डूंगी तला पुराना शियां पतन मल्ले, कि नदी भी गहरी है और मेरी कश्ती भी पुरानी है
और शेर भी हैं वहाँ जंगल में बेले में, मगर मैंने जाना है क्योंकि मेरी कमिटमेंट है, मैंने दरिया के पार जाना है। वाह वाह। सुल्तान बाहू कहते हैं साबित सिदक ते कदम अगेरे ताइयों रब लभीवे हो। साबित सिदक ते कदम अगेरे, अपनी कमिटमेंट में पूरे, अपने पूरे सिदक के साथ आपने उसमें पूरे रहना है, और कदम अगेरे देर इज नो टर्निंग बैक, इश्क में आपने आगे ही जाना है ताइयों रब लभीवे। अब बुल्ले शाह कहते हैं कि रांझा रांझा कर दी नी मैं आपे रांझा होई, सद्दो नी मैनू धीदो रांझा हीर ना आखो कोई। धीदो फर्स्ट नेम था रांझे का, उसका नाम था धीदो रांझा। तो कहती है ये अपने आप को इश्क में फना कर देना, यानी कि अपनी ज़ात को ख़त्म कर देना और अपने महबूब की ज़ात में गुम हो जाना। तो रांझा रांझा कर दी नी मैं आपे रांझा होई, सद्दो नी मैनू धीदो रांझा हीर ना आखो कोई। सो ये सारे जो इस्तारे इस्तेमाल किए गए हैं, ये सबसे पहले शाह हुसैन ने यूज़ किए थे और उसके बाद ये बाकियों ने किए। अब फना हो जाने का जो अमल है उसमें भी आप सारे उनमें देखें, सुल्तान बाहू कहते हैं कि मरण तो अगे मर गए बाहू ता मतलब नू पाया हो। मतलब मरण तो अगे अपनी ज़ात को फना कर देना, अपने अपनी मिटा देना, तब आपका आप उस दर्जे पे पहुँचते हैं। और जहाँ पे आके शाह हुसैन कहते हैं कि कहे हुसैन फ़कीर साहिंदा मैं ना ही सब तू, कि मैं कुछ भी नहीं हूँ बस अब तुम ही तुम हो। अब यहाँ पे शाह हुसैन एक ये काफ़ी ज़रूर मैं इसका आपको बताना चाहूँगी कि वो कहते हैं कि रा इश्क दा सुई दा नक्का धागा होवे ते जावे। वाह वाह वाह। रा इश्क दा सुई दा नक्का धागा होवे ते जावे। अब सुई दे नक्के दे विच्चों धागा लंघना जड़ा ना, उस तो पहला ये देखना पेगा कि धागा बांधा किस तरह, धागा बनन दा अमल जड़ा धागा अपने वजूद नू धागा बनाना है वो की है। अगर आप इस पूरे अमल को देखें कि जहाँ से कपास चुनी जाती है उस रुई को फिर चरखे के ऊपर जब काता जाता है तो उसके ऊपर कितनी टेंशन, कितने बल, कितनी स्टेजेस में से वो गुजरता है तो वो धागा बनता है, और वो धागा बने तो तब आप सुई के नके में से गुजर सकते हैं। अब धागा जो है उस धागे का अगर देखा जाए तो अंत क्या है, मतलब कि उसका एंड रिजल्ट क्या होता है, धागे की मेराज क्या होती है, मसलन कि जब धागा बन जाए तो उसकी मेराज क्या है। धागे की मेराज तो अगर हम नॉर्मल ज़िंदगी में देखें तो कपड़ा है ना, धागे ने इवेंचुअली तो कपड़ा बनना है, विच अगेन इज़ अ वेरी रेलिवेंट टर्म, क्योंकि कपड़ा ही तो है जो इंसान को गर्मी से बचाता है, सर्दी से बचाता है, आपके जिस्म को प्रोटेक्ट करता है, आपको गंदगी से बचाता है, आपको साफ रखता है, कपड़ा वो है। अब धागा, धागे का एंड रिजल्ट तो कपड़ा होना चाहिए, मगर यहाँ आके शाह हुसैन डिविएट कर जाते हैं। वो कहते हैं कि धागा होवे ते सुई दे नके चो लंघे, राह इश्क दा सुई दा नक्का धागा होवे ते जावे। उस धागे ने कहाँ जाना है, वो तो वो नक्का सुई का जो है वो तो इश्क का पहला दरवाज़ा है, उसके अंदर से गुजर के तो आपने इश्क की मंजिल तक पहुँचना है। सो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये आजकल क्योंकि कपड़ा मशीनों पर बन जाता है तो इंसान समझ नहीं सकता, इसीलिए उस टाइम को समझना ज़रूरी होता है कि जब आप उस ज़माने में, किस ज़माने में वो कह रहे थे। अब शाह हुसैन का जो सूफ़ी मसलक है उसमें सिलसिले होते हैं, कादरिया सिलसिला, चिश्तिया सिलसिला, सोरवर्दिया, नक्शबंदिया, एक होता है मलामती सिलसिला, मलामती सिलसिला जिसमें शाह हुसैन को कहते हैं कि वो मलामती सूफ़ी थे। अब मलामती सिलसिला वैसे तो देख आम जो उसका मतलब समझा जाता है वो यही है कि वो मलामत अपने ऊपर करवाते हैं, मतलब कि लोग बुरा भला कहते हैं कि जैसे शाह हुसैन ने क्या किया था, शाह हुसैन ने ये किया था कि शाह हुसैन ने पूरी तालीम मज़हब की, फ़लसफ़े की, शरा तफसीर, पूरी आलम फाजल होने की तालीम हासिल करके वो बल्कि मकतब में दर्स भी देते रहे। 36 साल की उम्र में, जब वो 36 साल की मैच्योर उम्र में थे तो वो एक दिन दर्स ले रहे थे अपने, क्योंकि दर्स तो कहते हैं हमेशा लेना चाहिए, वो दर्स देते भी थे और दर्स लेते भी थे।
36 साल की उम्र में वो कुरान पढ़ते हुए एक आयत पे आए जिसके अंदर ये था कि ये दुनिया जो है वो लहू व लाभ है, यानी कि खेल तमाशा। उस वक्त वो उनकी काया पलट गई और उन्होंने बिल्कुल मकतब में से निकले और दोबारा कभी मस्जिद में कदम नहीं रखा और बाहर गली में आ गए और मस्त हो गए। उनको वो उसके अंदर ना वो ट्रांस में चले गए और उसके बाद उनकी ज़िंदगी के जो 27 बरस थे वो उन्होंने लाहौर शहर में नाचते गाते गुजारे। सुर्ख रंग के कपड़े पहनते थे, सुर्ख कपड़े पहन के लिबास सुर्ख रंग का, और गलियों में नाचते गाते फिरते थे। और शुरू शुरू में, अब आप ये देखें कि ये काम जो करना है ना, ये उस ज़माने के लाहौर को, मैं बार बार ये कहती हूँ कि वो लाहौर अपने जहन में रखें कि वो लाहौर जहाँ पे आलम फाजिल लोग थे, जहाँ गली गली मस्जिदें और मकतब थे, जहाँ का हर इंसान पढ़ा लिखा इंसान था, 100% वहाँ शरह ख्वानदगी थी, उसमें इस तरह निकल जाना उसमें से मस्जिद में से एक बहुत बड़ी बात थी। सो लोगों ने उनको पहले तो बड़ा काफिर कहा, ये वो। अब अकबर का दौर था, अकबर के जो वहाँ तक भी खबर पहुँची और लोगों ने कहा कि ये तो काफिर है और ये बड़ा गलत काम कर रहा है, सारे शहर में नाचता गाता फिरता लाल कपड़े मस्त लस्त हुआ होता है और ये तो, इसको तो होश ही नहीं है, इसको तो मतलब कि कैद कर देना चाहिए और ये शहर का माहौल ख़राब कर रहा है। तो आहिस्ता आहिस्ता जब लोगों की समझ में आई कि ये क्या गाता है, जब लोगों ने सुनना शुरू किया कि ये बोलता क्या है, तो अकबर के दरबार में एक उसका वज़ीर था, अमीर बहार खान उसका नाम था, उसकी ड्यूटी अकबर ने सिर्फ ये लगा दी थी कि तुमने इस मस्त लस्त इंसान के पीछे पीछे साए की तरह चलना है, दिन रात इसके पीछे रहना, तुम्हारा और दरबार में कोई काम नहीं है, जो इसके मुंह से लफ्ज़ निकलता है तुम लिखते जाओ। इस तरह हम लोगों तक पहुँचा शाह हुसैन का कलाम कि उसने जो उसके मुँह से निकला ना वो लिखता गया और वो परफेक्ट राग और रागनियों में कंपोज्ड नज़में वो अपनी मस्ती के हालत में बोलता था। और अब ये जो है इस तरह ये बहुत बड़ी बात थी, ये जो मलामत का मलामती सिलसिला मैं बता रही हूँ कि ये जो लोग समझते हैं ना कि जी ये मलामती है, ये बाहर से ऊपर से मलामत लेता है, अंदर इसने अपना आप छुपाया होता है, अपनी बुजुर्गी और अपना वो जो है वो छुपाया होता है। लेकिन ये तो आम बात है कि जी अपने आप को छुपा लिया उसके पीछे कि जी हम अलामती कहलवाएंगे, लेकिन हम अंदर से, तो ये तो बड़ी अनहोनी बात थी। मतलब कि शाह हुसैन को आप सिर्फ उस आम दर्जे पे लाएं कि जी इन्होंने छुपा लिया अपने आप को, ये बात नहीं थी। शाह हुसैन के लिए जो मलामती होने का मतलब था ना, वो मतलब था कि वो उन्होंने उस मुआशरे में जो मुआशरे के बनाए हुए असूल थे और जो मज़हब के रिचुअल्स थे बनाए हुए, उनको वो ट्रांसेंड कर गए थे, वो उनको ट्रांसेंड कर गए थे और वो इश्क में उस मंजिल पर पहुंच गए थे कि जहां पे ये सब बातें पीछे रह जाती हैं, यानी कि वो आज़ाद हो गए थे, वो इन सब रिचुअल से और इन सब बने बनाए मुआशरे के असूलों से आज़ाद हो गए थे। और इसीलिए उनकी ये काफ़ी इस चीज़ को डिपिक्ट करती है कि सजना असम मोरियों लंग प्यासे, जैसे एक छोटे से सुराख में से निकल के आज़ाद हो गए, चार दीवारी में बंद अगर एक सुराख हो उसमें से निकल गए, ढंड पुरानी कुत्तियाँ लक्की असा सरोवर माधु त्यासे, कि जो पुराना स्टैगनेंट वाटर है वो कुत्तों के लिए है, हम तो ताज़ा चश्मे से नहाए गए हैं, और कहे हुसैन फकीर साइंदा असी टप्पन टप निकलिया से, कि वो जो छोटा सा एक होता ना जिसको के टपना कहते हैं, वो टप के तो आजाद हो गए और निकल गए। बहुत बहुत शुक्रिया सर। यहाँ माइक्रोफोन है मौजूद, एक छोटा सा मेरा आपसे सवाल है, उसके बाद यहाँ से फिर सवाल लेते हैं ऑडियंस से। वो ये कि एक तरफ तो ये जो तसव्वुफ की पूरी जो यानी दुनिया है, इसमें एक तरफ तो इंतहा से ज्यादा सबमिशन है, इताअत है, अपने आप को गुम कर देना है, और दूसरी तरफ सबवर्जन है, तोड़ना फोड़ना जो भी, यानी नॉन कन्फॉर्मिस्ट हो जाते हैं, ये कैसे आपस में ये लग्गा कैसे खाते हैं, ये हम आहंग कैसे होते हैं, यानी ये इंतहाई सबमिशन और इंतहाई सबवर्जन, इस पे जी अगर अभी कुछ कहें और फिर हम सवाल कर ले। इंतहाई सबमिशन तो है ना आपकी इश्क के साथ,
aapki us sachai ke taat aapki allah ke saath submission hai sufi shair to hamesha hi anti establishment rahe hain unhone usi cheez ko to toda inkar se to shuru hote hain inkar se to shuru hote hain kyunki wo aap jo bane banaye usool wo jo main ye keh rahi hu shah hussain ne jo ye kaha ki aise moriyon lang pyaase wo jo usool aur jo even mazhab ke jo rituals hain jiske andar bandha jata hai वो उसी चीज़ से तो इनकार करते हैं क्योंकि बेसिक जो नुक्ता सूफियों का है वो ये है कि मकसद तो अल्लाह तक पहुंचने का शरीयत का और तरीक़त का फ़र्क ही ये है कि शरीयत तो आपका वो सिलसिला है जैसे कि आपने एक रेजिमेंटेड आपका प्रोसेस है पढ़ाई में जैसे समझ लें कि आपने पहले जमात स्कूलिंग है फिर कॉलेज है फिर यूनिवर्सिटी है फिर आगे आप पहुँचते हैं लेकिन तरीकत जो है ना उसका राह इश्क है क्योंकि इश्क में अगर आप लोग देखें कि आम दुनियावी इश्क में भी देखें मसलन कि माँ को बच्चे से इश्क होता है तो माँ अपने बच्चे के लिए आग में भी कूद जाएगी माँ अपने बच्चे के लिए दरिया में भी कूद जाएगी वो खुद भूखी रहे मतलब इंतहा अगर आप देखें तो माँ का इश्क वो है जो बच्चे के लिए होता है इश्क तो हर चीज़ का होता है इश्क तो पावर का भी होता है इश्क का जो नशा है ना वो तो पावर का भी होता है लेकिन जो सूफी इश्क की जिसकी बात कर रहे हैं ना उसके लिए आपने ये सब चीज़ों को तोड़ना होता है ठीक जी कोई सवाल अगर यहाँ से जी आपके पास ये माइक्रोफोन बेटे यहाँ ले तीसरे रो में जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये सबमिशन की इंतहा जब किसी सूफी को आज़ाद कर देती है बंधनों से जैसे आपने फरमाया मस्जिद से भी निकल गए तमाम बंधनों से वो आज़ाद हो गए तो मैं पूछना चाहता हूँ कि तमाम सूफिया की सबमिशन को अगर जमा किया जाए तो पैगंबर की सबमिशन के बराबर नहीं हो सकती तो पैगंबर तो बंधनों से आज़ाद नहीं हुए मेरा दो तीन सवाल ले लें और फिर आपके पास आते हैं ताकि थोड़ा सा इनके गले को भी रेस्ट मिल जाए जी आर्य वकार साहब फिफ्थ रो जी माय क्वेश्चन इज अबाउट सम क्रोनोलॉजी It was stated that Baba Farid never referred to Hir and Raja as a metaphor. My question is, was it possible for him to do it? No. Was it chronologically possible for him to do it? I don't think so. सवाल ले लें क्योंकि इनका भी है फिर हाँ जी एक सवाल और लेते हैं फिर इनके पास आते हैं जी आखिर में बिल्कुल वो जी मेरा सवाल ये है कि एक तो आप शाह हुसैन को जो बहुत बड़े सूफ़ी हैं हम उनको सूफ़ी कहते भी हैं लेकिन बहुत सारा मटेरियल उन पर लिखा गया है जो कि नाचने गाने क्या ये पहली तो बात ये है कि ये सूफीज़म के क्राइटेरिया में ये चीज़ आती है या नहीं आती और दूसरा क्वेश्चन ये है कि एक अमृता प्रीतम जिसकी पोइट्री एक बहुत मशहूर है अज आखा वारस शाह नू कित कबरां विचों बोल तो अमृता प्रीतम सूफीज़म में कहाँ पे हमारे साथ खड़ी होती हैं अगर हम उनको पढ़ते हैं तो काइंडली जी बस अब आप जवाब कर देते फिर एक राउंड हम और कर लेंगे मुख्तसर ये जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप पूछे थे बाबा फरीद का ज़माना क्योंकि बहुत अर्ली है उसका हमें कुछ ज़्यादा मिलता नहीं है कि वो ज़माना क्या था और उस ज़माने में हीर रांझा का जो लेजेंड है वो यहाँ पे किस हद तक जाना पहचाना जाता था बाबा फरीद का तो एक्चुअली जो कलाम हम तक पहुँचा है वो ग्रंथ के थ्रू पहुँचा है क्योंकि बाबा फरीद के तकरीबन 100 साल बाद जब गुरु नानक पैदा हुए तो वो बहुत इंस्पायर हुए थे क्योंकि ये गाई जाती थी और दोड़े और श्लोक जो थे वो क्योंकि दो दो लाइनों के होते थे ना तो इसलिए वो बड़ा आसान होता था याद रखना तो वो जनरेशन्स में आगे चलते जाते थे पीढ़ियों पीढ़ी मतलब आगे वो ट्रांसमिट होते रहते थे तो ये क्योंकि गाई जाने वाली चीज़ें थी तो इसलिए ये लोगों को याद थी क्योंकि दो लाइनों का शेर लोगों को याद रहता है तो गुरु नानक जब पैदा हुए तो वो इतने इंस्पायर हुए थे कि उन्होंने सारी इंस्पिरेशन जो अपना एक नया मजहब ही बनाया था उसमें उन्होंने बाबा फरीद से बहुत इंस्पिरेशन ली थी इसीलिए काफ़ी हद तक उसमें मुसलमानों वाली चीज़ें भी हैं बहरहाल रिलीजन पे हम बात नहीं कर रहे बात यह है कि हम तक कलाम क्योंकि जब पांचवें गुरु अर्जन ने वो कंपाइल किया था ग्रंथ साहब तो उसमें क्योंकि बाबा फरीद का पूरा कलाम है और 1/3 ऑफ द ग्रंथ इज़ एक्चुअली बाबा फरीद
So, इस हद तक वो है उनके लिए सेक्रेट के वो जब आप ये उनसे बात करें सिखों वगैरह से तो वो कहते हैं कि जब हम सजदा करते हैं ग्रंथ को तो हम गुरु नानक के साथ बाबा फरीद को भी सजदा कर रहे होते हैं. तो इसलिए हमें उस ज़माने का ये नहीं एक्चुअली पता कि क्योंकि रिकॉर्डेड तो था नहीं लिखा हुआ कि उस ज़माने में ये लेजेंड थी कि नहीं थी. लेकिन हमें जो अर्लीस्ट लेजेंड ऑब्वियसली यहाँ होएगी ही रांझा की, लेकिन उसको जो इस्तेमाल में लाया वो शाह हुसैन ने लाया और वो वही दौर था जब दामोदर ने भी लिखी. तो जिसका मतलब है कि 16वीं सदी में ये लेजेंड ज्यादा मशहूर हुई होगी. अच्छा, दो सवाल और थे जो उन्होंने पीछे से किया था. एक उन्होंने बंधनों से आजादी के बारे में जी बंधनों से आजादी के बारे में देखे शाह हुसैन जो मैंने आपको वैसे बताया कि मलामती उन्होंने ये तरीका इख्तियार किया था. लेकिन सारे सूफियों ने ये नहीं किया. बाबा फरीद को आप पढ़ें तो वो बिल्कुल भी इस चीज़ में वो नहीं है कि जिन उनको किसी जगह पे भी पकड़ा जाए कि वो काफिर हैं या कि वो हट गए हैं मज़हब से. बुल्ले शाह को आप पढ़ें आपको 100 जगह चीज़ें मिलेंगी. और जो कि लोग पकड़ लेते थे उनकी वो चीज़ें पकड़ लेते थे जहाँ वो कहते हैं कि 65 लोटा फूक मसल्ला उतना मिसरा पढ़ के कह देते हैं काफिर हैं. और जो जहाँ पे वो कहते हैं कि भाई इश्क नमाज ना नीती जे सजदा इश्क दा ना कीता तो फिर नमाज पढ़ने का फ़ायदा ही कोई नहीं. वो बातें वो ये नहीं करते. वो ये छोड़ते नहीं हैं चीज़ें. वो सारे सुल्तान बाहू को पढ़ें. सुल्तान बाहू बिल्कुल आपको वो शरा के अंदर रहते हुए तरीकत की बात करते हैं. और इसी तरह मियाँ मोहम्मद बख्श को भी आप पढ़ें वो सारे इसी तरह हैं. ये डिफरेंट मसलक हैं और बड़ी लंबी बहस है कि किस सूफी ने. लेकिन अंदर से जो मैसेज है ना वो ही है कि अब जैसे मैं बता रही थी कि शरिया जो है वो आपको एक स्टेप बाय स्टेप पहुंचाता है. मकसद तो अल्लाह तक पहुंचना है. मकसद तो अल्लाह से इश्क करना है. तो ये कहते हैं कि जो इश्क का रास्ता जैसे मैंने अभी बात की थी कि जैसे माँ को बच्चे से इश्क होता है वो इश्क के लिए इंसान कुछ भी कर लेता है. तो आप कई दफ़ा बुल्ले शाह वाली बात कि अगर आपने नमाजें 5 पढ़नी है और मत्थे रगड़ने हैं और अगर आप वो सिर्फ रिचुअल समझ के कर रहे हो तो वो शायद उसकी वो वैल्यू नहीं है कि जो आप अल्लाह के इश्क के लिए उसके लिए एक सजदा भी देते हो तो वो उसमें बहुत ज़्यादा आपकी कमिटमेंट और आपका इश्क और आपका दिल उसमें शामिल होता है. जी, इनका जो कुछ अमृता प्रीतम से मतलब. हाँ, अमृता प्रीतम का तो जी वो उसकी वो तो बड़ी मशहूर है. आज आँखा बारिश आनो किते कब्रां विचों बोल ते फिर किताब इश्क दा कोई न अगला वर का खोल. लेकिन जाहिर है उसने पढ़ा तो होगा सब सूफी शायरों को. लेकिन उसकी शायरी में कहीं ऐसा वो सूफी मसला कहीं नजर नहीं आता. ठीक, कोई खास वो नहीं नजर आता. अच्छा जी, मुझे उन्होंने इशारा किया है ऑर्गेनाइजर्स ने कि वक्त खत्म हो गया. दो सवाल बस. जी आप फरमाइए. फोर्थ रो में जो खातून जी आपके पीछे बिल्कुल माइक्रोफोन है ये. अच्छा, ये जहाँ पे पैगंबरों की बात हुई थी उनका दर्जा बहुत बुलंद है और उनकी कंट्रीब्यूशन जो है उसी की वजह से इनिशियली इस्लाम फैला था. मगर हर एक की कंट्रीब्यूशन अपनी जगह. सूफीज की कंट्रीब्यूशन ये थी कि ये बरे सगीर में उन्होंने जिस प्यार मोहब्बत का इस्लाम लाए थे वो था इस्लाम इन एक्शन. इस्लाम के प्रिंसिपल्स के ऊपर उन्होंने एक दूसरे से रहन सहन का तरीका कार. क्योंकि कुरान शरीफ फरमाते हैं कि ये अल्लाह ताला ने ये जो दुनिया बनाई है ये किसी एक खास मज़हब या किसी नेशन के लिए नहीं है. ये इट्स फॉर ऑल ट्राइब्स एंड ऑल नेशंस. और हमें एक दूसरे से मिलजुल कर रहना चाहिए. और ये सबक था जो कि सूफीज भी सिखाते थे. और दूसरा वो अमल पे ज़्यादा रिचुअल पे कम करते थे. ये आपकी बात आगे ले जा रही हूँ. और दूसरा हकूक लबाद. क्योंकि आखिर निचोड़ हमारा हर मज़हब का और इस्लाम का भी इसी पे आता है कि हमारा अमल कैसे है और हम औरों के साथ कैसे रह रहे हैं. हमारी जो नमाजें हमारे और जो है वो हम सबको मालूम है कि उसकी और जगह है. मगर किस तरह हम लोगों के साथ रहेंगे उसी तरह हमारी सोसाइटी ज़्यादा डेवलप करेंगे. और जिस वक्त आप लाहौर की बात कर रहे हैं उसमें यही कुछ था कि भाईचारा एक दूसरे का ख्याल रखना ये सब कुछ था. और ये बस थोड़ा सा इनके लिए जवाब था. और अच्छा जी, बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया जी. बहुत शुक्रिया जी. और कोई सवाल है या जी उस तरफ पीछे थर्ड लास्ट रो जी ऑन है. मेरा सवाल यह है कि अगर सूफी हमें सबसे ज़्यादा जो बात करते हैं या इसके जो अपोजिट लोग हैं वो सबसे बात करते हैं शरीयत की बात करते हैं कि जो सूफीज़म है वो थोड़ा सा शरीयत से डेविएट करता है. लेकिन अगर हम इकबाल को और मौलाना जलालुद्दीन रूमी को पढ़ते हैं तो मेरा सवाल यह है कि क्या
बेशक उसमें भी वही सूफीज़म है, वही भाईचारे की बात है. इट्स आई वुड से कि वो अगर उसको आप गौर से पढ़ें तो बिल्कुल कुरान की जो है वो तशरीह है. तो क्या जो इकबाल और मौलाना जलालुद्दीन रूमी है वो सूफीज़म का मॉडर्नाइज्ड जो एक वर्जन है वो है? एक मेरा ये सवाल पुराने हैं भाई. जी. और मेरा दूसरी रिक्वेस्ट मैम से यह है कि बुले शाह का एक कलाम है, तेरे इश्क नचाया करके थैया थैया, अगर इसकी जो पीछे जो स्टोरी है अगर उसको वो एम्फसाइज कर सकें तो. जी. ये जो आप कह रहे हैं कि अल्लामा इकबाल, ऑब्वियसली ये सब लोग बड़े इंस्पायर्ड थे सूफीज़म से. सूफीज़म मौलाना रूम तो बाबा फरीद के एक्चुअली कोई 70-80 साल बाद पैदा हुए थे बाबा फरीद के. लेकिन सूफीज़म का ये मैं शायरों की बात कर रही थी तो, लेकिन सूफीज़म का जो सबसे पहला हमें क्रॉनिकल मिलता है ना, वो हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी, उन्होंने पहली किताब सूफीज़म के ऊपर जो कशफुल महजूब है, दैट इज़ द फर्स्ट रिकॉर्डेड बुक ऑन सूफीज़म. और दाता गंज बख्श अली हजवेरी जो हैं वो 1076 में ही डाइड, उनकी पैदा होने की पैदाइश नहीं पता. और वो लाहौर में आए थे और वो वहीं थे और वो बहुत बड़ी इंस्पिरेशन थे. बुल्ले शाह के बारे में जो आपने वो जो तेरे इश्क नचाया करके था, या उसकी बैकग्राउंड ये थी कि बुल्ले शाह के मुर्शद थे शाह अनायत जो लाहौर में थे. बुल्ले शाह कसूर में अपनी तालीम मुकम्मल करके तो वो आ गए थे शाह हुसैन के अपना शाह अनायत के पास अपनी मजीद तालीम हासिल करने के लिए. तो वो उनके पास ही रहते थे और उनके बड़ा वैसे एक छोटी सी ज़रा लंबी ना हो जाए बात, वो जब बुल्ले शाह आए थे उनको उनके वहाँ जो उस्ताद थे कसूर में, उन्होंने कहा कि तुम्हारी यहाँ तालीम पूरी होगी, अब तुम लाहौर जाओ शाह नायत के पास. शाह नायत आराई थे, बागबानी का काम कर रहे थे. जब बुल्ले शाह वहाँ पहुँचे तो वो खेती बाड़ी का कर रहे थे. तो वो उन्होंने देखा तो वो खड़े हो गए चुप करके. कुछ देर के बाद जब वो फारग हुए तो उन्होंने पूछा कि क्यों भाई, की गल है, क्यों आया है? वो कहना है कि शाह जी मैं रब नू पाना है. तो वो कहन लगे बुल्लिया रब दा की पाना, इधरों पुटना ते उधर लाना. अब इसको सिर्फ इस एक फिक्रे को देखें तो आपको पूरा मकसद समझ आ जाता है सूफीज़म का, कि इधरों पुटना ते उधर लाना. पुटने का जड़ा अमल है ना, उदे विच आप आम बाग में देखें, अगर आप एक पौधा एक जगह से निकाल के दूसरी जगह लगाना हो तो उसके लिए आप सिर्फ पौधे को ऐसे नहीं निकालते, आप उसके इर्द गिर्द की काफ़ी एरिया जो है ना मिट्टी का वो साथ निकालते हैं. वो निकाल के यानी कि आपका अपना जो इमीडिएट आपका एनवायरनमेंट है उसके अंदर से अपनी ज़ात का भी वो हिस्सा वो आप निकाल के जब दूसरी जगह डालते हैं तो उधर फिर आप उसको नई मिट्टी में डाल के जब लगा देते हैं तो फिर वो भी ज़रूरी नहीं होता कि वो वहाँ चल जाए. सो जड़ा वो लगाना है ना, उदे विच फिर अगे अल्लाह दी रज़ा आ जाती है कि भी वो चलेगा कि नहीं चलेगा. माली दा काम पानी देना, भर भर मशकां पावे, मालिक दा काम फल फूल लाना, लावे या ना लावे. तो वो जब वो उन्होंने उनके पास आ गए तो वो एक मौके पे ये वापस कसूर गए, क्योंकि इनके जो उस्ताद थे उनकी बेटी की शादी थी. तो बुल्ले शाह वहाँ, मैं छोटा करके बताती हूँ, वहाँ चले गए शादी में उनका काम करवाने. तो शाह अनायत के एक भांजे थे जो कि उनके दामाद भी थे और वो भी उनके मुरीद भी थे. सो वो बुल्ले शाह क्योंकि ज़्यादा ज़रा वो क्लोज, उनको ज़्यादा वो तवज्जो हर शागिर्द के ऊपर होता है, तो वो थोड़े जेलस भी थे. वो कसूर गए तो ये शादी के कामों में, अपने उस्ताद की बेटी की शादी के कामों में लगे हुए थे तो उनको वो तवज्जो नहीं दे सके. उन्होंने वापस आके तो शाह अनायत को ज़रा शिकायतन कहा कि वो तो अपने उस उस्ताद के पास चला गया, हम लोगों को भूल गया. तो कुछ ऐसे तरीके से बात की कि शाह अनायत नाराज़ हो गए. जब वो नाराज़ हुए तो बुल्ले शाह को ये लगा कि मतलब कि दुनिया ख़त्म, उनका तो सब कुछ ख़त्म हो गया, पानी फिर गया हर चीज़ के ऊपर. वो फिर बिल्कुल जंगलों में इधर उधर फिरना शुरू हो गए, उनको समझ नहीं आती थी मैं कैसे जाऊँ. तो फिर उनको किसी ने ये मशवरा दिया कि शाह अनायत के पास ये जो गवैये आते हैं ना, कव्वालों के टोले, तुम उनके साथ जाओ और जाके कुछ माफ़ी मांगो. तो उन्होंने फिर कव्वालों के साथ, ये नाचने वाली भी आती थी तो उनके साथ उन्होंने राबता किया और वो एक नाचने वाली का रूप बना के, वो कहते कंजरी बनया
ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾ ਘਟਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਨੱਚ ਕੇ ਯਾਰ ਮਨਾਵਣ ਦੇ। ਵੋ ਉਸਕੇ ਵੋ ਆਪਣਾ ਦੁਪੱਟਾ ਲੈ ਕੇ ਵੋ ਨਾਚਨੇ ਵਾਲੀ ਬਣ ਕੇ, ਮਤਲਬ ਆਪ ਦੇਖੇ ਕਿ ਈਗੋ ਕੋ ਕਿਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਉਹਨੇ ਮਾਰਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਜੂਦ ਕੋ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਵੋ ਬਣਨਾ ਗਵਾਰਾ ਕੀਆ, ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਕੋ ਮਨਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ। ਔਰ ਜਿਸ ਵਕਤ ਵੋ ਵਹਾਂ ਨਾਚ ਰਹੇ ਥੇ, ਤੋ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪਹਿਚਾਨ ਲਿਆ, ਸ਼ਾਹ ਅਨਾਇਤ ਨੇ ਪਹਿਚਾਨ ਲਿਆ, ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਓਏ ਤੂੰ ਬੁੱਲਾ ਹੈ? ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਸੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮੈਂ ਭੁੱਲਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਵਾਪਸ ਪਹੁੰਚੇ ਥੇ। ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਰਵਤ ਆਪਕਾ। ਔਰ ਆਪ ਤਮਾਮ ਖਵਾਤੀਨੋ ਹਜ਼ਰਾਤ ਕਾ ਵੀ ਇੱਕ ਜੋ ਪੀਛੇ ਹਮਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਥਾ, ਤੋ ਇਕਬਾਲ ਤੱਕ ਕੈਸੇ ਆਇਆ? ਤੋ ਇਕਬਾਲ ਕਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਹੋ ਇਸ਼ਕ ਤੋ ਹੈ ਕੁਫਰ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨੀ, ਨਾ ਹੋ ਤੋ ਮਰਦ ਮੁਸਲਮਾਂ ਵੀ ਕਾਫਰ ਹੋ ਜ਼ਿੰਦੀਕ। ਤੋ ਉਹ ਬਾਤ ਤੋ ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਜੋ ਆਪਨੇ ਜਿਸ ਪਰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕੀ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ।